ये सऊदी अरब रियाद है और ये किरान में देखते हैं भाई कोई भाई है कि नहीं। तो देख रहे हो ये टावर बनाने के लिए काम आता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग होता है ना, ये किरान। अभी तो कोई नहीं है, हमारा भी छुट्टी हो गया होगा क्योंकि अभी तो ठंडी का समय है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है और बहुत ठंड हवा बह रहा है। ये लंबाई देखो, ये लंबाई और ये ताबूत जो ना, ये लंबाई को कंट्रोल करने के लिए। और भाई यहाँ पे देखो 4 वायरें हैं, 2 4 आँख से 4 वायर दिख भी नहीं रहा और यहाँ से दिख रहा है मोबाइल। ओके।